हाय फ्रेंड, तो पप्पू इलेक्ट्रीशियन। तो अगर आपका कोई पंचर का दुकान है और वहाँ पे इंजन वाला सेटअप लगा के रखें, हवा वाला टंकी रखें, उसमें अगर आप मोटर लगाना चाहते हैं तो हम आपको बता दें कि कितना एचपी का मोटर इस हवा भरने वाला मशीन में चलेगा। तो यहाँ पे एक भैया ने लिया था जो ये 2 एचपी का मोटर है, जो ये नहीं उठा पा रहा है। देख रहे हैं ये घूम रहा है, लेकिन जब हम हवा इसमें भरने की कोशिश करते हैं वहाँ पे इसका नट जो है वो टाइट करते हैं तो ऑटोमेटिक मोटर रुक रहा है। हम देख सकते हैं कि ये मोटर रुक रहा है, अब ये रुक गया। तो इसमें आपका